أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصم ومن كان مريضا او على سفر فعدة من ايام اخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم لعلكم تشكرون واذا سالك عبادي عني فاني قريب اجيب دعوة الداع اذا دعاني فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون صدق الله العظيم صدقنا هو على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين محترم ناظرین کرام السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ یہ قرآن کریم کی سور بقر کے آیات ہیں اس فرقے کی جو میں نے آپ کے سامنے تلاوت کیا اور اس کا تسلسل چل رہا ہے ماہ مبارک میں اللہ تعالیٰ اس مبارک مہینے کا تذکرہ اس میں کیا ہے شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن کہ رمضان وہ مبارک مہینہ ہے جس میں قرآن نازل کیا گیا فدل الناس وبینات من الہدا والفرقان جس میں لوگوں کے لیے ہدایت ہے اور نشانات ہیں ہدایت سے اور یہ کتاب فرقان ہے یعنی قرآن کریم کا دوسرا نام فرقان بتایا گیا ہے فمن شہد منکم الشہر فلیصم جو کوئی پالے اس مہینے کو بس چاہیے کہ اسے روزے رکھے ومن کان مریضا او علی سفر فعدۃ من ایام اخر اور جو کوئی مریض ہو یا سفر میں ہو وہ دوسرے ایام میں اس کے روزوں کو پورا کرے یرید اللہ بکم الیسر ولا یرید بکم العسر اور اللہ تمہارے ساتھ آسانی چاہتا ہے اور تنگی نہیں چاہتا ولتکمل العدۃ ولتکبر اللہ علی ما ہداکم ولعلکم تشکرون اور تم اللہ کی کبریائی بیان کرو بڑائی بیان کرو جو مالک ہے مختار مولا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ اور ہدایت کی اور تاکہ تم شکر گزار بنو لعلکم تشکرون وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ اور جب پوچھے آپ سے یعنی حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے سَأَلَكَ یعنی سوال کرے آپ سے یعنی حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے عبادی میرا بندہ میرے بندے انی میرے بارے میں فإنی قریب یقیناً میں قریب ہوں اس کے اجیب دعوت دائی زدان اور میں جواب دیتا ہوں پکارنے والے کو جو کوئی پکارتا ہے فلیستجیبوا لی بس چاہیے کہ وہ جواب طلب کرے ولیؤمنوا بی لعلہم یرشدون اور ایمان لائے لعلکم تاکہ وہ رشد یعنی ہدایت پائے رشد کے معنی شعور پیدا کرنا اور خدا شناس ہونا اور اللہ کی معرفت حاصل کرنا تو بہرحال یہاں پر رمضان مبارک مہینہ جس میں قرآن نازل کیا ہے قرآن قرا سے ہے قرا کے معنی ہے پڑھنا اور قرآن اس لیے کہ دنیا میں جس قدر کثرت سے قرآن پاک پڑھا جاتا ہے دنیا کی اور کوئی کتاب نہیں پڑھی جاتی اور قرآن کے معنی جمع کرنے کے بھی ہے یعنی قرآن کریم تمام آسمانی کتابوں کو اپنے اندر جمع کیا ہوا ہے اور ساری نعمتیں قرآن کریم میں جمع ہیں اور یہ کثرت سے پڑھی جانے والی کتاب ہے اور حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم قرآن کریم کو سیکھنا اور سکھانا من تعلم قرآن
अल्लामहु मन तअल्लम अल-कुरान अल्लामहु, तुम्हें बेहतरीन इंसान वो है जो कुरान खुद पढ़े और दूसरों को पढ़ाए। तो कुरान करीम पढ़ी जाने वाली किताब, कसरत से पढ़ी जाने वाली किताब, दुनिया में कोई किताब इसके मुकाबले में पढ़ी जाने वाली नहीं है। और कसरत से नमाजों में, तिलावत में और महफिलों में इसके एक एक हर्फ, एक एक आयत दुनिया में कंटिन्यू हजारों लाखों मरतबा पढ़ी जाती है। इस कदर दुनिया की कोई किताब नहीं। और मुखालिफिन जो इस्लाम के ख़िलाफ़ है वो भी कसरत से कुरान पढ़ते हैं, इस्लाम की मुखालिफत में ही सही। लेकिन इसके दलाल देने के लिए या कुरान करीम को लोगों के सामने सुनाने के लिए, इसके अपने मतलब की बातें पेश करने के लिए कसरत से कुरान के आयतें पढ़ते हैं। और बहुत से गैर मुसलमान कुरान के हाफिज भी हैं, हफ्फाज कुरान भी हैं, लेकिन दुनिया में दूसरी ऐसी कोई किताब नहीं है। उनके चाहने वाले ही सही, वो किताब के हाफिज आपको कहीं नहीं मिलेंगे सिवाय कुरान पाक के। दुनिया कोई किताब ऐसी नहीं है जो हिफ्स की जाती, याद की जाती। और छोटी छोटी किताबें भी है, बड़ी बड़ी किताबें भी है, आसमानी किताबें भी है, मज़हबी अपने तौर पर जो बनाए हुए किताबें भी है, मगर कोई किताब ज़बानी याद नहीं की जाती। इंजील है, तौरात है, ज़बूर है, इसी तरह हिंदुस्तान के अंदर वेद है, भगवद गीता है। भगवद गीता के सिर्फ 700 श्लोक हैं, 18 अध्याय हैं उसके, लेकिन कोई पंडित ज़बानी ये किताब सुनाने की काबिलियत नहीं रखता। लेकिन कुरान पाक इसके 30 पारे हैं, 114 सूरे हैं, 6666 आयतें हैं। एक 6 साल का बच्चा, 8 साल का बच्चा पूरी कुरान पाक ज़बानी याद कर लेता है। और लाखों की तादाद में, बल्कि करोड़ों की तादाद में दुनिया में इस कुरान पाक के हाफिज हैं, हफ्फाज़ कुरान। और इसका ज़ेर, ज़बर, पेश, मद और हर लिहाज से कुरान करीम के जानने वाले दुनिया में मौजूद है। सर्फ नहो जानने वाले उलमा अलग हैं, हिफ्ज करने वाले क़ारी अलग हैं, हाफिज कुरान और इसके क़िरत पढ़ने वाले खुर्रा इकराम वो अलग अलग हैं। बहरहाल मुफ्ती हैं, मुज्तहिद हैं, फ़करा हैं, ये सब जो है कुरान करीम को अलग अलग अंदाज में मारिफत बताने वाले, कुरान का फ़न, कुरान करीम की क़िरत, फ़न क़िरत, कुरान करीम के सर्फ नहो, ये सारे बताने वाले दुनिया के अंदर हजारों लाखों की तादाद में मुसलमान मौजूद है। और कसरत से ये किताब हर जगह मौजूद है और हर जगह पाई जाती है। तो बहरहाल कुरान के माने पढ़ी जाने वाली, तो इसके मुकाबले में कोई किताब दुनिया की ऐसी नहीं है जो पढ़ी जाती है। और बहुत से लोग जो है, जैसे कुरान करीम का दावा है कि इस कुरान के मुकाबले में या इस एक आयत के मुकाबले में फातु बुरहानकुम इन कुंतुम सादिकीन और फातु बियाई हदीसन, एक बात भी अगर है तो लाओ इस जैसी, तो बहुत से लोग ये समझते हैं कि कोई आयत लिख दे, यानी कोई लफ्ज़ लिख दे तो वह कुरान हो जाता है। तो एक मरतबा पंडित महेंद्र पाल आर्या करके एक मुखालिफ इस्लाम आर्या समाजी, उसने 10 जो है कुरान के ठप में आए थे। मैं इससे पहले भी पंडित बना, एक पंडित लक्ष्मण देव करके था, वो भी कुरान के ढप में कुछ आयतें बनाया था, लेकिन आज ना वो आयतों का पुर्जा है ना कोई उसका इमला बाकी है, सब जो है फिनार जहन्नुम हो गया। तो इसने चंद 10 आयतें बनाया था, ओम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, इस तरह के चंद आयतें बनाया था। तो एक मुसलमान साहब उसको फ़ोन किए, पूछे कि ये जो 10 आयतें या 20 आयतें तुम बनाएं, ये उसको खुद याद नहीं है। तो वो साहब, मुसलमान साहब पूछे कितने बच्चे याद करें, तो उसको याद नहीं था। तो उसके बाद ये पूछे कि कुरान के माने मालूम है तुझे, तो वो बड़बड़ करने लगा, लफाज है बड़बड़ी करने वाला। तो बोले कि कुरान के माने हैं पढ़ी जाने वाली किताब, और जब कुरान नाजिल हुआ उसी वक्त
मुसलमान सहाबा कराम उसको जबानी याद करते थे और हजारों लाखों लोग कुरान करीम के पढ़ने वाले याद करने वाले मौजूद हैं। कुरान का माना सिर्फ जो है ये जो आयत लिखे, आयत का माना ये नहीं कि एक आयत कोई इबारत लिख के लाए, बल्कि दुनिया में इनकलाब पैदा करने वाली और इस जैसी किताब कोई दूसरी हो नहीं सकती जो इस कदर ज्यादा कसर से पढ़ी जाती। तो वो 20 जो आयतें लिखा या 20 जो है ऐसे सेंटेंस लिखा उसको खुद याद नहीं है और वो थोड़े दिन के बाद वो निस्त नाबूद हो जाते। लेकिन कुरान 1400 साल हुए, जेर और जबर इसका आज तक नहीं बदला और कसरत से ये किताब दिलों में बैठने वाली, दिलों में छा जाने वाली, दिलों में महफूज होने वाली यह कुरान करीम है। इस वजह से ये जो है उनजिला फ़िल कुरान के माने और फरखान हक व बातिल जो है फ़र्क करने वाली, फमन शहीद मिनकुम शहर फलियसुम, और तुम्हें अगर इस महीने को माह मुबारक को पाले तो रोज़ा रखो, तो वमन काना मरीजन यानी इस महीने को पाने से मेरा एक तो साल में एक मरतबा ये महीना आता है माह मुबारक, उसमें चंद लोग मौजूद होते हैं चंद गुजर जाते हैं, और ये जो मुबारक महीना पाले तो चाहिए कि तुम्हें रोज़े रखे। और इसकी मारिफत यह है कि कुरान जो है वह मुजस्म कुरान बनकर एक रूहानी वजूद आता है जिसके साथ कुरान करीम की अमली जिंदगी होती है और अमली वजूद दुनिया में बनकर वो कुरान करीम को पेश करता है। तो उस वजूद का आना भी रमज़ान है। एक तो ये हुजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वजूद मुकद्दस मुकम्मल रमज़ान है, मुजस्म कुरान है, और सहाबा इकराम उस कुरान से यानी हुजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से फैस पाए और आपसे कुरान करीम की मारिफत हासिल करे। तो आपके बाद जो कुरान करीम का मतलब है, क्योंकि कुरान हमेशा बाकी है, रहने वाली किताब है, जिंदी किताब है और दुनिया में हर वक्त इंकलाब पैदा करने वाली किताब है। और हुजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि कुरान करीम को जो पकड़ा रहेगा वो कभी गुमराह ना होगा, कुरान हमेशा हिदायत पर लेकर चलने वाली किताब है। इसके उसूल का अगर कोई अख्तियार नहीं करता तो वो अलग बात है, लेकिन कुरान करीम के असल उसूल को अगर कोई पकड़ा रहे तो ज़रूर हिदायत पर आता, हिदायत पा लेता। तो रूहानी वजूद, क्योंकि तो किताब खां है मगर साहिब किताब नहीं, किताब खां तो है लेकिन साहिब किताब नहीं। तो एक तो रमज़ान, ये 30 दिनों का रमज़ान है, और दूसरा एक मुजस्म कुरान जो आता है वो भी रमज़ान की कैफियत को अपने अंदर अपने वजूद में लेके आता है, इस्लाम के गलबे को, क्योंकि इस्लाम का जो गलबा हुआ है यही रमज़ान की कैफियत में यानी रमज़ान के इस फ़ख्र फाखा में और इस्लाम को गालिब करने के लिए इसार और क़ुरबानी करने वाला ये दौर है हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का। तो ये अय्याम मादूदात हैं, क्योंकि 124,000 अंबिया अलैहिस्सलाम का जो दौर था उसके मुकाबले में रमज़ान हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो 23 साल दौर है वो रमज़ान के 30 महीने के ममासिल है। मुख्तसर दौर में पूरी दुनिया में इस्लाम को हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कायम किए और तमाम नस्ल इंसानी को भाई भाई बने, आपस में एक दूसरे का हमदर्द और इस एक दूसरे से दोस्ती करने वाला, एक दूसरे से ताल्लुक़ पैदा करने वाला, और ज़ात पात ख़ानदान कबीले के तमाम भेदों को हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मिटा दिए। तो बहरहाल ये रमज़ान है, और रूहानी वजूद जो आता है मुर्शिद कामिल या इमाम बरहक जो कुरान के उसूल पर चलने वाला है वो गोया के उसका पा लेना रमज़ान का पा लेना, और उसके फैज़ सोहबत में रहना गोया के वो कुरान के फैज़ सोहबत में रहना। इसीलिए अल्लामा इक़बाल फरमाते हैं, ये राज किसी को नहीं मालूम कि मोमिन कारी नज़र आता है, हकीकत में है कुरान। ये कुरान जो है एक रूहानी वजूद, वो मुकम्मल कुरान होता है, कुरान का ही अमल उसके वजूद से सादिर होता है, और कुरान करीम के अमल से हटकर उसकी ज़िंदगी ना हो, हर आयत पर उसका अमल हो। और कुरान करीम चूँकि अमली मैदान में उतारता है और अपने पैरोकारों के अंदर रूह पैदा करता है, जज्बे ईमान पैदा करता है, और खुदा से ताल्लुक़ पैदा करने वाली ये वाहिद किताब है, और लाखों अली अल्लाह सिर्फ कुरान करीम के पैरोकारों में से यानी मुसलमानों में से दुनिया में ज़ाहिर हुए और ज़ाहिर हो रहे हैं, क़यामत तक होते रहेंगे, क्योंकि इस्लाम मुकम्मल दीन है और ये कुरान मुकम्मल किताब।
तो बहरहाल एक तो रमज़ान ये है जो 30 दिनों का रमज़ान है जो साल में एक मरतबा आता है, इसमें रमज़ान की फजीलतें हासिल होते हैं। और एक रूहानी तौर पर एक रमज़ान वो है जो एक रूहानी वजूद आने के बाद उसके दामन से वाबस्ता हो। और इसलिए माला नरम फरमाते हैं कि पीर रा ज़ाते खुदा रा एक न दीद न मुरीद न मुरीद न मुरीद। पीर को अगर खुदा की ज़ात नहीं समझता तो वो मुरीद ही नहीं हो सकता। और मौलवी हरगिज नशुद मुल्लाए रूम ता गुलामी शम्स तबरेजी नशुद। मैं उस वक्त तक मौलवी नहीं बन सका जब तक के शम्स तबरेज जो कि मज़ूबाना कैफियत में रहते थे हज़रत शम्स तबरेज रहमतुल्लाह अलैह, लेकिन मौलाना रूम इतने बड़े जय्यद आलिम आप जो है फरमाते हैं कि मैं जब तक के उनकी ग़ुलामी अख्तियार नहीं किया मुझे कुरान करीम की मारिफत हासिल नहीं। तो हर दौर में कुरान सिखाने वाला जो रूहानी वजूद है उससे कुरान करीम की मारिफत और कुरान करीम के रुमस वो समझ में आते हैं। सरसरी तौर पर कुरान पढ़ने से कुरान जो है आम इंसानों को समझ में नहीं आता। कुरान समझने के लिए एक तो तख्वे की ज़रूरत है बदलिल मुत्तकीन, और अगर हमारे अंदर वो कैफियत नहीं है या कुरान करीम की मारिफत को समझने की सलाहियत नहीं है तो रूहानी वजूद का दामन थामना ज़रूरी है। और हमेशा अल्लाह ताला की ये सुन्नत है कि हिदायत देने के लिए रूहानी वजूदों को जिंदा कुरान बनाकर दुनिया में भेजता है। बहरहाल उसको पा लेना ये रमज़ान है। वमन कान मरीज़न अव अला सफ़रिन फ़ाइदतु मिन अय्यामि नफ़र। मर्ज जो है एक तो बीमार के लिए रोज़ों की जो है वो छूट है और दूसरे अय्याम में रोज़ों को पूरा कर सकते हैं, क्योंकि ये अल्लाह ताला कुरान करीम एक मुकम्मल ज़ाबित हयात है। और इसमें जो उसूल हैं हर दौर के लिए हर ज़माने के लिए, आज जो लॉकडाउन की वजह से बहुत से रसूमात जो मुसलमान जो इस्लामी जो शरीया एतबार से करना है उसको कर नहीं सकते, जमात से जो है वो नमाज नहीं पढ़ सकते, ईद के मौके पर ईद जमा नहीं हो सकते, ये ऐसे ऐसे बहुत से हालात हैं। तो और रोज़े के लिए अल्लाह ताला फरमाता है कि फजर से लेकर और मगरिब तक जब लाल दारी और काली काला सफ़ेद और लाल तागे काला और सफ़ेद दो तागे जो है वो वाजे नज़र आए, जब तक जो है यानी सुबह में फजर में जब सूरज निकलता है तो उस वक्त जो है काला और सफ़ेद दो अंधेरे की वजह से नज़र नहीं आते, जब उजाला यानी सूरज की जब जमना शफक शुरू हो जाती है तो नज़र आता है। तो अब जो है यानी 12 घंटे बाद जगह 14 घंटे इस तरीके के रात के वक्त जो है ना खाना पीना है, दिन में रोज़ा रखना है। तो अब बहुत से लोग ये सवाल पूछते हैं कि बाज़ इलाक़े जैसे साउथ पोल नॉर्थ पोल जो बाज़ इलाक़े ऐसे हैं कि जहाँ पर सूरज 6-6 महीने तक नहीं निकलता, 6 महीने रात होती है बाज़ इलाक़ों में 20 घंटे 24 घंटे, तो इस तरह जो है 6-6 महीने तक बाज़ इलाक़े होते हैं वो सूरज के जद में नीचे आने की वजह से चांद इसके आड़ आने की वजह से वो अंधेरा ही रहता है। तो वहाँ पर ये कुरान करीम की जो आयत है इसके मुताबिक कैसा अमल किया जाए कि हत्ता यतबयन लकुम अल-खैतुल अबयज़ मिन अल-खैतुल अस्वदि मिन अल-फज्र, यानी जो है खैतुल अबयज़ अबयज़ माने सफ़ेद और मिन अल-खैतुल अस्वद माने काला मिन अल-फज्र फजर तक जो है खाओ पियो सुम्मा अतिमु सियाम इलल-लैल फिर शाम तक यानी रात तक जो ने तुम रोज़े को जो है तकमील करो। तो अब ये 6 महीने तक सूरज नहीं निकलता, तो अब ये 6 महीने के अब सूरज जो है ना रात है और 6 महीने दिन है तो वहाँ पर रोज़ा किस तरह रखा जाए। तो कुरान करीम ये फरमा रहा है कि अल्लाह ताला ये फरमाता है कि अय्याम मावदा ये जो है थोड़े दिन हैं, युरीदुल्लाह बिकुम युस्र वला युरीद बिकुम उस्र, यानी अल्लाह तुम्हारे साथ आसानी चाहता है तंगी नहीं चाहता। अगर तुम्हें सख्ती महसूस होती है तंगी महसूस होती है तो तुम जो है इसको छोड़ सकते हैं, तुम फिदिया दे सकते हैं दूसरे रोज़दारों को या किसी गरीब मिस्कीन को, यहाँ रोज़दारी नहीं बल्कि मिस्कीन कहा कि किसी मिस्कीन को जो है खाना खिला सकते हैं। तो उस इलाके में जहाँ पर रोज़े का अहतमाम नहीं कर सकते तो इंसान खाना खिला के लोगों को जो है इसका सवाब हासिल कर सकता है। तो अमूमन क्योंकि उस इलाके में ज़्यादा इंसानों का रहन सहन नहीं है और कानून जो भी लागू होता है वो कसरत पे होता है अमूमियत पे होता है, खसूसियत पे जो है बाज़ चीज़ें मुस्तस्ना हो जाती है बाज़ चीज़ें उसको लागू नहीं होती, जैसे बीमार पर जो है वो फराइज लागू नहीं होते। तो इसी तरह वहाँ पर एक बीमार ही समझा जाएगा या एक मुश्किल
और जो है उसको आसानी या मैसर नहीं है, इस वजह से वह नहीं रख सकता। तो अल्लाह ताला उसका इलाज भी बयान फरमाए कि यूरीदुल्लाह बिकुमल युसर वला यूरीदु बिकुमल उसर। तुम्हारे साथ अल्लाह आसानी चाहता है, तंगी नहीं चाहता। तो बहरहाल ये वली तुकमिल्लिद्दत वली तुकबिरुल्लाह अला माहदकुम वला अलकुम तशकुरून। और इसलिए कि इसने तुम्हें हिदायत की और ताकि तुम शुक्र गुजार बनो। तो ये अल्लाह ताला का जो है ना शुक्र है कि उसने इंसान के हिदायत के लिए या उसके अंदरूनी कमालात को जो है उजागर करने के लिए ये सारे अल्लाह ताला फैज और बरकत जो है मुसलमानों पे, बल्कि सारी दुनिया के लोगों पे, क्योंकि अल्लाह ताला फरमाता है कि हुदल्लिन्नास वो बयीना, कुरान करीम आया ही तमाम इंसानों की हिदायत के लिए। बहुत से लोग के ये कुरान सिर्फ अरबों के लिए आया, सिर्फ मुसलमानों के लिए आया, ये कहीं भी लिखा हुआ नहीं है कि सिर्फ मुसलमानों के लिए आया। कुरान तो कह रहा है कि हुदल्लिन्नास तमाम इंसानों के लिए कुरान की हिदायत है। जो अब ये के जो इसको इख्तियार करता है उसके लिए कुछ रास्ते अल्लाह ताला बता देता है। जैसे मुसलमान हुआ उसके बाद में उसका अमल जो है क्या है, तो उसके लिए अल्लाह ताला तफसीलात बयान करता है। लेकिन कुरान का जो फैज है वह सबके लिए है। तो उसके बाद में वैजा साला का इबादी अन्नी फैन्नी करीब, वैजा साला का इबादी अन्नी फैन्नी करीब, यानी जब कोई बंदा, ये मुखातिबत हुजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से है, वैजा साला का जब कोई बंदा सवाल करे, मेरा आपसे सवाल करे मेरा बंदा या मेरे बंदे, अन्नी मेरे बारे में, फइन्नी करीब, इसमें कुल जो है वह हजफ है, कुल क्योंकि बहुत से जुमले जो है वो तर्ज तकल्लुम में हजफ मतलब जो है वो, जैसे वो लेके आओ, तो वो लेके आओ मतलब जो है ना पहले बोल दिया है क्या लेके आना है, तो इस वजह से वो चीज नहीं, जैसा मतलब कि जैसे सेब लेके आओ या कोई तरकारी लेके आओ, पहले बोल दिया आदमी को तरकारी लेके आओ, तो बाद में जो है वो आदमी अंडरस्टैंड हो जाता है, उसको वो समझ रहती है, तो वो जो है वो लेके आओ। तो यहाँ पर जमीर से काम, तो ऐसे कुरान करीम में भी हर हर जबान में ऐसे तर्ज तकल्लुम होते हैं कुरान करीम में, कि हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अगर कोई सवाल करे बंदे इबादी अन्नी फैन करीब, कह दीजिए कुल अन्नी मेरे बारे में, तो कुल फैन करीब, कह दीजिए कि मैं उनके करीब हूँ। उजीब दावत दाइजा दावान, ये जो है खास जुमला है जो अल्लाह ताला फरमा रहे कि उजीब मैं जवाब देने वाला हूँ, यानी अल्लाह बंदों से बात करने वाला है। ये बहुत से लोग जो है आज दुनिया के अंदर बड़े बड़े उलमा, उलमा तो है ही है, और बहुत से मशायखीन भी जो खुदा से गहरा ताल्लुक रखना चाहते हैं, खुदा से गहरा ताल्लुक होने का दावा करते हैं, लेकिन जो है खुदा के हम कलाम होने से बहुत से लोगों को इनकार। और अल्लामा इकबाल फरमाते हैं, बिठा के रखा है आसमां पर तूने आए वायस, खुदा वो क्या है जो बंदों से एतराज करे। यानी खुदा को जो है वो अलग कर दिए बंदे से। और तौहीद का हकीकी अगर माना अगर देखेंगे, खुद तौहीद के अगर हकीकी माने देखेंगे, तो बंदे को खुदा से जुदा करना नहीं है, बंदे को खुदा से मिलाना है, वसल करना है। और एक जगह अल्लामा इकबाल फरमाते हैं, जिसमें ना हो वसल यार मौत है वो जिंदगी, वसले खुदा की दलील अपने खुदा से कलाम। वसले खुदा की दलील क्या है? अपने खुदा से कलाम, खुदा से हम कलाम होना, ये वसल की वाज़े दलील है। कोई आदमी किसी का मुलाकाती है तो जाहिर है कि वो उससे बातें करेगा सफर में, हजर में, गैब में, और जो है ना शहादत में वो बातें करता है। जैसे मियाँ और बीवी है, मियाँ बीवी हमेशा जो है ना बातचीत करना, उनसे ताल्लुक गहरा जो है वो ताल्लुक होता है, हम कलाम होती है उनसे, उनसे जो है ना हम कलाम कलाम बातचीत का जो है ना सिलसिला जारी होता। और जो आदमी जिसका गहरा ताल्लुक नहीं है, दूर वाला है, तो वो जो है उससे बात करने के लिए मौका नहीं मिलता या बात कर नहीं सकता। तो बंदे का वसल जब खुदा से है, विसाल, विसाल के माने क्या है? विसाल के माने मुलाकात के हैं। और अल्लाह ताला कुरान करीम में फरमाता है, या अय्युहल्लज़ीना आमनू या अय्युहल इंसानु इन्नका कादिहुन इला रब्बिका कदहन फमुलाकी। ऐ इंसान, तू बड़ा मेहनती है, अगर वो मेहनत मेरे लिए किया होता तो तू मुझसे मुलाकात कर लेता। तो खुदा से मुलाकात करना या खुदा से हम कलाम होना, खुद कुरान जो है ना ये शहादत दे रहा है
कुरान खुद जो है ना इसकी गवाही दे रहा है, और अंबिया अलैहिस्सलाम अल्लाह से हम कलाम होते, जैसे मूसा कलीमुल्लाह है, मूसा जो है अल्लाह से हम कलाम होते थे। तो आज क्यों अल्लाह ताला ये हम कलाम होने का सिलसिला बंद कर दिया? मुसलमानों पे ये फैज़ो नाम क्यों बाकी नहीं है? और एक बात ये कि लोग ये समझते हैं कि जिससे अल्लाह हम कलाम हो नबी हो जाता है, ऐसा नहीं है। गैर नबियों से भी अल्लाह ताला हम कलाम हुआ है, वाहा रबुका इला नहल, अल्लाह शहद की मक्की से भी जो है वो वही किया है, बात किया है। या जो है वाहा इला उम्मे मूसा, मूसा अलैहिस्सलाम की माँ से अल्लाह ताला बात किया कि तुम अपने बेटे को लेकर यहाँ से निकल जाओ, फिरौन जो है ना वो बच्चों को कत्ल कर रहा है, उसका संदूक में डालो और जो है ना दरिया में बहा दो। ये बहुत से बातें कुरान करीम में दलाइल मौजूद है, और एक वाज़े आयत कुरान करीम में है, अल्लाह ताला फरमाता है कि वमा काना लिबशरिन अन युकल्लिमहुल्लाहु मिन वरा हिजाबिन अन युरसला रसूलन इल्ला वहीयन अल्लाह ताला फरमाता है कि मैं बशर से ऐसे ही बात नहीं करता मगर वही से और पर्दे के पीछे से या किसी फरिश्ते को, किसी जो है मलक को भेजकर। ये तीन तरीके हैं अल्लाह के बंदे से बात करने के। यहां अल्लाह ताला ये नहीं फरमाया कि मैं नबी से ही बात करता हूँ, माकान अली बशरन यानी बशर से जो है ना हम कलाम होने का अल्लाह ताला तस्करा कला, इल्ला वहीयन मी वरा हिजाब, और यू कल्लिमु जो है वो मजारे का सेबा है, मजारे का सेबा यानी मस्तकबिल में आइंदा, ये हाल और मस्तकबिल, अरबी में ये कानून है कि मस्तकबिल जो है हाल और मस्तकबिल यानी प्रेजेंट और फ्यूचर दोनों को भी लिया हुआ होता है। तो किसी बशर से अल्लाह बात करता है तो उसे वही के जरिए से या पर्दे के पीछे से या फरिश्ते से, ये तीन जो है अदवार में अल्लाह ताला बात करने का तस्करा किया है। और इसके दलील में कुछ जो है बहुत से ऐसे औलिया अल्लाह बुजुर्गान दीन हजरत ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, दम बदम रूहुल कुदुस अंदर मोइनी मी दमत मन नमे गोया मगर मन ईसा सानी शुदम, कि हर घड़ी मुझसे जिब्रील आकर मुलाकात करते हैं, मुझसे कहते हैं। और अल्लामा इकबाल एक जगह फरमाते हैं, मिसले कलीम हो अगर मारी के आजमा कोई, अब भी दरख्त तूर से आती है बागे ला तखफ। मिसले कलीम, अगर मूसा की तरह कोई जो है अगर अल्लाह से हम कलाम करना चाहता है, मारी के आजमा होना चाहता है, अल्लाह से मुखातिब होना चाहता है, अब भी दरख्त तूर से आती है बागे ला तखफ, आज भी जो है वो दरख्त यानी वो शजर से यानी खुदा की आवाज बंदे तक पहुंचती है। लेकिन हम चाहते नहीं, क्योंकि पहले ही हम अल्लाह को जो है ना ये सील लगा दिए कि अल्लाह बात करने वाला ही नहीं है, तो वो जबरदस्ती से थोड़ी हमसे बात करेगा। अल्लाह ताला कुरान करीम में फरमाता है, कुल मा याबू रब्बुकुम लौला दुआउकुम, यानी अगर कोई मुझसे बेपरवाह है तो मैं भी उससे बेपरवाह हूँ, कोई मुझे चाहता ही नहीं, हम तो मायल बकरम है, कोई साइल ही नहीं, राह दिखलाए किसे रहरवे मंजिल ही नहीं, कोई काबिल तो हो हम शान कई देते हैं, ढूंढने वाले को दुनिया भी नहीं देते हैं। ढूंढने वाला हो, तलब करने वाला हो, तो यहाँ पर जाबा जो है फल यस्तजीब जो है बाबे इस्तिफ़ाल से है। बाबे इस्तिफ़ाल की खुसूसियत यह है कि वहां पर कोई चीज को तलब करे, जैसे इस्तग़फ़ार भी बाबे इस्तिफ़ाल से है, तो वहां पर जो है मग़फ़िरत तलब करे, बगैर तौबा करे कि अल्लाह जो है तुम्हारे गुनाहों को माफ करने वाला नहीं है, तुम जो है ना अल्लाह से तौबा करे, इस्तग़फ़ार करे और गुनाहों की माफी के तलबगार ख्वास्तगार हो, तब जो है वो माफ करेगा। तुम्हारा इरादा ही नहीं है अल्लाह से जो है गुनाह माफ कराने का, और तुम्हारा इरादा ही नहीं है नेक बनने का, तो अल्लाह क्यों जो है ना उनके गुनाहों को जो है ना धोएगा? और तलब क्यों करता है अल्लाह ताला तुमसे, तलब क्यों चाहता है? तलब इसलिए कि तुम जो है ना दोबारा गुनाह करने का इरादा ना रखो, इसलिए तुम्हारी तलब चाहता है अल्लाह ताला। तलब से जो है अल्लाह को तुम्हारी तलब की जरूरत नहीं है, अल्लाह ये चाहता है कि अगर बंदा तलब करे तो उस बंदे से मैं इकरार लूंगा कि आइंदा तू जो है ना ऐसे गुनाह का मुर्तकिब ना बने। और इरादा जो है बुराई को छोड़ने का जब तक के ना हो, माफ करने से फायदा भी क्या है? कोई फायदा नहीं। तो बहरहाल ये जो है जिस तरह
इस्तिगफार इसी तरह जो है फल यस्तजीबू जो है वो चाहिए कि मुझसे सवाल जवाब तलब करे। अब पहले ही हम अगर जो है अल्लाह को ये फतवा लगा दे कि अल्लाह बात करने वाला ही नहीं है तो वो क्यों जो है ना अल्लाह ताला बात करेगा। अल्लाह के 99 सिफात में एक सिफत कलीम है। कलीम के माने होते कलाम करने वाला, बात करने वाला। तो वो जो है बीबी मरियम से भी अल्लाह ताला हम कलाम हुआ कि बीबी मरियम नबी थे, बीबी मरियम से भी अल्लाह ताला हम कलाम हुआ। और जो है बैतुल मुकद्दस में जाने का हुक्म दिया अल्लाह ताला, एतिकाफ बैठने का, वहां पर एतिकाफ बैठे बीबी मरियम। ईसा अलैहिस्सलाम की जब जो है ना उनके नामुस के बारे में अल्लाह ताला हम कलाम हुआ बीबी मरियम से। तो ये बात के नबियों से अल्लाह ताला बात करता है, गैर नबियों से बात नहीं करता, ये जो है ना गलत इस्तेफ़ुरान कुरान के मगायर, कुरान करीम के खिलाफ है, खुद कुरान यहाँ पर कह रहा। और अल्लामा इक़बाल इतने बड़े जो है मुफक्किर इस्लाम और इतना कुरान करीम का राज और उसकी मारिफत जानने वाले, आपके बेशुमार अशआर सिर्फ आप ही ने बल्कि मौलाना रोम रहमतुल्लाह अलैह फरमाते आ नबी वक्त बाशिदाए मुरीद ताज नूर नबी आयत पदी। और जो है अल्लाह अल्लाह से जो है लौ लगाना, अल्लाह से हम कलाम होना, अल्लाह की बातों को सुनना, यह अलिया अल्लाह बुजुर्गान दीन से साबित है। तो बहरहाल जो है वैजा साल का इबादी यानी, और ये रमजान में, क्योंकि इंसान अपने जब किरदार को पाक करता है और स्वयं हर बुराई से रुक जाता है, रुकने के बाद अल्लाह से उसका ताल्लुक पैदा होता है। और रोजे का हर चीज का बदला है। रोजे का बदला क्या है? असमुली व अना अजबही, यानी रोजा मेरे लिए है और इसकी जजा मैं हूं। तो अब करोड़ों लोग रोजा रख रहे हैं तो करोड़ों लोगों को अल्लाह मिल रहा है, तो अल्लाह मिलने से मुराद क्या है? यानी मैं जो ना उस बंदे से ताल्लुक पैदा करता हूँ, उस बंदे से हम कलाम होता हूँ। 1,00,000, 1 करोड़ भी अगर बंदे अल्लाह से करीब हो तो जरूर अल्लाह जो है उनसे हम कलाम होने वाला है, अल्लाह उनसे बात करने वाला है। ये वसल की बजन दलील है। इसलिए अल्लाह ताला कुरान करीम में फरमाता है या अयुह नफ्स अल-मुतमईना इरजी इला रब्बिक राजियत मर्जिया वदखुली फी इबादी वदखुली जन्नती। ऐ नफ्स मुतमईन, अल्लाह किससे बात करता है? हर आदमी से बात नहीं करता। नफ्स मुतमईन, जिसने अपने नफ्स को मुतमईन कर लिया हो, दुनिया की हिर्स हवस उसके अंदर ना हो, वैसे बंदे से अल्लाह ताला हम कलाम होता है, बात करता है। ऐसे बहुत से औलिया अल्लाह के, अल्लामा इक़बाल, डॉक्टर अल्लामा इक़बाल का एक मशहूर वाकया है, क्योंकि डॉक्टर अल्लामा इक़बाल, हालांकि आप जो है अंग्रेजी यूनिवर्सिटियों में पढ़े, मैं इससे पहले भी तस्करा कर चुका हूँ, लेकिन आपका जो अमल था कुरान करीम पर, कुरान करीम की जो मारिफत पर और यकीन कामिल जो कुरान करीम के अहकाम पर, तो इतने बड़े जो है आलिम होने के बावजूद भी मारिफाना उनके जो जज्बात थे उससे जो है, खुद अल्लामा इक़बाल फरमाते हैं कि फिरत की गुथियाँ सुलझा चुका मैं, मेरे मौला मुझे साहब जुनू कर, शरीक ज़ुमरे ला यह जनू कर, अता असलाफ का सोजे दरू कर। असलाफ जो बुजुर्गान दीन, जो दीवाने बनकर अल्लाह से जो है इस्तेवार पैदा करे, अल्लाह से ताल्लुक पैदा करे, वो कैफियत मेरे अंदर पैदा कर। और ये सिर्फ अल्फाज ही नहीं अल्लामा इक़बाल के, बस बल्कि अमली जिंदगी में एक बहुत मशहूर वाकया है अल्लामा इक़बाल का, उनके खुद बेटे जावेद इक़बाल, जस्टिस जावेद इक़बाल साहब, उन्होंने अपनी जुबान में सुना, यूट्यूब पे आप देख सकते हैं कि एक मरतबा डॉक्टर अल्लामा इक़बाल रात के तकरीबन 2 बज रहे थे, तो उस वक्त उनके एक खादिम थे, उनका नाम था अली बख्श, उनको जगाए, जगाकर उठाए, और सर्दियों का मौसम था, बहुत सर्दी थी, तो वैसे मौसम में जगाए तो वो खादिम ही था, तो वो उठ गया। उठने के बाद बोले कि घर में मेहमान आए हैं और मेहमान को जो है लस्सी चाहिए, लस्सी तलब करे, लस्सी लेके आओ। तो रात में 2 बज रहे हैं, सर्दी का मौसम है, सर्दियों में मम्मा लस्सी तो बेचते नहीं, और फिर रात में 2 बजे उस वक्त वो जो है अली बख्श तो देख के हैरान होगा, एक मेहमान बुजुर्ग जो है उनका नूरानी चेहरा है, दाढ़ी है, और अल्लामा इक़बाल के साथ गुफ्तगू करे रात में 2 बज रहे हैं। तो बोले लस्सी आप कहाँ से लाएं? तो बोले जाओ बाहर जाकर देखो लस्सी है तो, वो हमारे जो मेहमान हैं वो लस्सी पसंद करें, लस्सी तलब करें, जाके लेके आओ। तो वो खुदा बख्श जो है ना वो बाहर गए। जाने के बाद थोड़ी दूर गए थे, वहाँ पर एक आदमी छोटा सा खोखा है और उसमें लस्सी बना रहे, तो देख के ताजुब आया, तो कभी लस्सी की दुकान नहीं थी, ये लस्सी जो है ना बना रहे यहाँ पर, पंजाब में मशहूर जो है ना लस्सी बहुत मशहूर है पंजाब की। तो बराबर वहाँ पर जाने के बाद वो बुजुर्ग गए, वो बुजुर्ग के पास ये खुदा बख्श गए, जाके बोले कि लस्सी दीजिए लस्सी। तो बोले अच्छा, अल्लामा इक़बाल मंगाए, ठीक है। तो वो एक जग भर के लस्सी डाल के दिए,
तो फिर वो खुदा बख्श पैसे देने की कोशिश करे तो वो जो लस्सी बनाने वाला था वो बोले कि नहीं इकबाल से हमारा मामला चलता रहता है और तुम लस्सी लेके जाओ। तो वो घर में लेके आने के बाद में वो बुजुर्ग जो है अल्लामा इकबाल लस्सी डाल के दिए तो दो गिलास पिए, फिर उसके बाद एक गिलास डाले तो अल्लामा इकबाल को दिए, तुम पियो तो अल्लामा इकबाल पिए। पीने के बाद जो है वो कुछ देर गुफ्तगू करे, बातें करे, तो उसके बाद में खुदा बख्श इसने अब तो रात में 2 बजे आए हुए, शायद यहीं रात में रहेंगे, बिस्तर अस्तर डालना है, लेकिन अचानक वो बुजुर्ग उठ गए कि मुझे जाना है। तो बोले कि रात एक तो रात के 2 बजे आए, फिर उसके बाद में लस्सी मांगे, फिर उसके बाद अब चले भी जा रहे, तो क्या है मामला समझ में नहीं आ रहा। तो उसके बाद में बोले ठीक है चले जाइए, तो वो भेजा दिए, वो बाहर चले गए। जाने के बाद में वो परेशान है, और जब ये भेजाने के लिए खुदा बख्श को बोले कि इनको बुजुर्ग को छोड़ के आओ, तो बाहर गए तो वो देखे तो वहां पर वो जो लस्सी का जो खोका था, मतलब लस्सी का जो छोटा सा डब्बा था, वो मौजूद नहीं है वहां पर। देखने के बाद परेशान हो गए, बोले यहाँ पर लस्सी वाले थे कहाँ चले गए। फिर वापस आए, देखे और सो गए। सुबह में अल्लामा इकबाल से जो है पूछे कि क्या बात है कि रात में कैसा अजीब वाकया हुआ, ये कोई ख्वाब नहीं है बल्कि बेदारी में है, बेदारी में, ये कोई ख्वाब नहीं है, तो आप जो है आप भी देखे, मैं भी देखा हूँ, ये नहीं कि जो है ना सिर्फ मैं देखा है, कैफियत तारी हो गई, क्योंकि एक आदमी कैफियत तारी होती है, कुछ देख लेता है, होशियार भी है तो देख लेता है, लेकिन दो आदमी जो है ना देख रहे हैं एक ही मंजर को। तो पूछे के ये कौन थे बुजुर्ग रात में आए थे, तो अल्लामा इकबाल बोले के बहुत दिन बहुत इसरार के बाद अल्लामा इकबाल बन के मेरी जिंदगी में कभी जो है इस वाक़े को नहीं सुनाना, मैं अगर ये वादा तुम देते हैं तो मैं सुनाऊंगा। तो अली बख्श जो है वो सुनाते हैं कि डॉक्टर जावेद इकबाल के वो उनके अल्लामा इकबाल के इंतकाल के बाद ही ये जो है वाकया सुना। इसके बाद बोले वो जो रात में मेहमान आए थे वो हजरत ख्वाजा गरीब नवाज, हजरत ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती रहमतुल्लाह अलैह थे, जो यहाँ पर मेरे पास मेहमान आए थे, और जो तुमको जो लस्सी बना के दिए वो दाता गंज बख्श अली हजवेरी रहमतुल्लाह अलैह थे, क्योंकि लाहौर में जो है वो उनकी मजार शरीफ है हजरत दादा गंज बख्श की, तो वो इन्हीं के ख्वाजा गरीब नवाज मेहमान बन के आए थे, इसलिए वो लस्सी बना के दिए। अब बताइए कि ये जो है ये कैफियत, जब तक के रूहानी इंसान के अंदर जो है ना रूहानी कमालात नहीं पैदा होते, और जाहिरा तौर पर अगर ये अल्फाजी एतबार से अगर दे, हालांकि अल्लामा इकबाल का जो कलाम है वो खुद ही का जो है ना शाहकार है, खुद ही को बुलंद करने का है, लेकिन बास ऐसे ऐसे वाकयात अल्लामा इकबाल के हैं जिसके अंदर जो है ये खुदाई ताल्लुकात, जिस तरह वैजा साल का इबादी, खुदा से बातें करना, खुदा वालों से बातें करना, रूहानी वजूदों से जो है ना इल्म गैब यानी ऐसे जो है ना ताल्लुकात रखना, ये रूहानी वजूदों का ही काम है। तो बहरहाल कुरान करीम में सारी तालीमात अल्लाह ताला जो है बयान फरमाया है, और लोग जो है ना इसकी गहराई को नहीं पहुंचते, सरसरी तौर पर अमल करके गुजरना चाहते हैं, इस वजह से ये जो है ना हालात भी इनके साथ पेश नहीं आते। तो बहरहाल अल्लाह ताला हमें कुरान करीम की इस जो है मारिफत को समझने की तौफीक अता करे, और कुरान करीम पर सही जो है अमल करने का जज्बे जो है ना इरफान हमें अल्लाह ताला अता फरमाए, नसीब फरमाए। बारकल्लाहु लना व लकुम फिल कुरान अज़ीम ونفعنا وإياكم بالآيات والذكر الحكيم إنه تعالى جباد كريم ملك بالرؤوف الرحيم الرحمن الحليم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.